Hi guys, welcome to my YouTube channel. This is Harsh, back with another video. Let's get started. अगर आप भी मेरे तरह परेशान हो ऐसे कीबोर्ड से टाइप करते करते जो कि बहुत ही ज़्यादा स्लो रिस्पॉन्स देते हैं एंड पता नहीं मुझे बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है, इससे अच्छा मैं लैपटॉप के कीबोर्ड से टाइप कर लूँ। लेकिन दिक्कत यह है कि लैपटॉप का कीबोर्ड भी बहुत परेशानी देता है। ओह, बैटरी खरीद लेना अगर ये कीबोर्ड लिया है तो। So talking about keyboards, I've got a new keyboard. Yeah, I hope you have already seen in the thumbnail. और अगर आप लोगों को नहीं पता है तो yes, Keychron is now in India officially. तो ये मेरा पहला मैकेनिकल कीबोर्ड है और अगर आपको नहीं पता तो दिस इज़ लाइक बहुत रिसेंटली जितने भी वायरलेस कीबोर्ड्स हैं वो मैकेनिकल बहुत ही रिसेंटली हुए। इसके पहले मैकेनिकल कीबोर्ड्स वायरलेस नहीं मिलते थे, बहुत ही मोटे केबल्स के साथ आते थे। और द पर्पस ऑफ मी यूजिंग अ लैपटॉप इज़ कि मुझे ऑन द गो काम करना है, तो ऑन द गो मैं वायर तो नहीं यूज़ कर सकता हूँ, राइट। तो इसीलिए मैंने फिर बहुत ज़्यादा रिसर्च करने के बाद ये कीक्रॉन का कीबोर्ड लिया है। इट इज़ फुली फंक्शनल और लाइक 96% कीबोर्ड्स आर देयर। और ये मेरा पहला मैकेनिकल कीबोर्ड भी है, तो लेट्स गेट स्टार्टेड। तो लेट्स बिगिन विद द अनबॉक्सिंग। वो काफ़ी सेटिस्फाइंग। काफ़ी ज़्यादा पोपट हो गया यहाँ पे, मुझे लगा था सिर्फ और सिर्फ बॉक्स होगा। बट लेट्स रिमूव दिस बबल रैप। द पैकेजिंग इज़ वेरी वेरी स्लीक एंड इट्स सिक इफ़ आई से। बहुत ही मिनिमल सी पैकेजिंग है और काफ़ी अच्छा कीक्रॉन का ब्रांडिंग है हर तरफ। इट सेज 96% वायरलेस मैकेनिकल कीबोर्ड, जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया था। तो दिस इज़ द कीक्रॉन K4 वर्जन 2। देयर वाज अ वर्जन 1 अर्लियर जो कि इंडिया में कभी आया ही नहीं। इन लोगों ने डायरेक्टली K4 V2 लॉन्च किया इंडिया में। दिस सेज अ टैक्टिकल मैकेनिकल कीबोर्ड फॉर पीक प्रोडक्टिविटी, you know, creators productivity and all that. Okay, so a quick overview. This is optical and Gatron switch option. So this ये Bluetooth 5.1 रन करता है if I'm not wrong, and it can actually connect up to 3 devices at once. और ये Mac और Windows दोनों के लिए compatible है। एंड या यू कैन ऑल्सो यूज़ इट विद द वायर। इसमें टाइप सी पोर्ट है एंड यू कैन जस्ट यूज़ इट इफ़ यू वांट लेस लेटेंसी। अगर आपको लेटेंसी नहीं चाहिए, अगर आप गेमिंग के लिए लेना चाह रहे हो तो आई विल रिकमेंड यू टू यूज़ इट विद द USB-C केबल। अपार्ट फ्रॉम दैट, हाँ, द बेस्ट थिंग दैट आई ऑलरेडी टोल्ड यू बट आई स्टिल रिपीट इट कैन एक्चुअली पेयर अप टू 3 डिवाइसेज और ये 1 सेकेंड से भी कम के टाइम में स्विच कर सकता है, विच इज़ अ रियली रियली गुड थिंग। Battery life, okay, so this keyboard has an actual battery size of a normal phone जो कि 4000 mAh है, which is really good based on what I have read and according to my research। अगर आप इसकी RGB light के through use करते हो, like if you have turned on the RGB and you're using it, then it's gonna last for 9 days। और अगर आप बिना backlight यूज़ करते हो तो ये 1 महीने तक लास्ट कर सकता है। It says ergonomic rubber feet and light effects up to 15 plus lighting effects is there। So without wasting any time, let's just unbox this and reveal the beauty out of the box. Okay, I need to be very careful. Okay, so as usual the paperwork's, which I'm not gonna read, and first impressions, it's very heavy. It's heavier than I expected. Okay, one more manual and oh, अच्छा, बहुत बढ़िया बात इसकी, इट्स ब्रेडेड केबल, तो आई एम श्योर मैं इसको तोड़ने वाला नहीं हूँ, ना ये खुद से कटने वाला है। अ गुड थिंग एंड इट्स एंगल्ड, गुड।
की पुलर। ओके, सो जैसा मैंने आपको बताया था कि इसमें मल्टीपल ओएस सपोर्ट है, तो दीज कीज आर फॉर द मैक यूज़ because we'll be using it with Mac as well, like if you want to use it with Mac as well. Let's just keep this aside. So first impressions, it's a very minimal keyboard as it's very usual of Keychron. बहुत ही minimal इनका पूरा design रहता है, as you can see, and wow. Satisfying AF. So ये Keychron का K4 V2 मॉडल है, जैसे मैंने आपको बताया, और जो स्पेसिफिक वेरिएंट जो मेरे पास है, दिस हैज़ एन एल्यूमिनियम फ्रेम, RGB बैकलाइटिंग, और इसमें स्विचेस के भी ऑप्शन मिलते हैं आपको, रेड स्विच, ऑरेंज स्विच एंड ब्लू स्विच। और मेरे पास जो ये है, ये ब्लू स्विच है, विच हैज़ द मैक्सिमम की ट्रैवल एंड द मैक्सिमम साउंड। आई लव द साउंड, आई लव द साउंड। ओके, तो मैंने इसमें जो लिया, ये सिर्फ की स्विचेबल है, इसके स्विच को मैं स्वैप नहीं कर सकता हूँ, क्योंकि मुझे नहीं लगा कि आई विल बी डूइंग दैट एनी टाइम इन फ्यूचर, तो मुझे लगा इससे अच्छा कुछ पैसे बचा लेते हैं। So this has costed me somewhere around 8,699 if I'm not wrong, plus the shipping charges of 169 rupees, and it came via Blue Dart. It took 4 days to come after I ordered, so I ordered it like 4 days back, and it has arrived today. So the delivery speed is good. It could have been improved, but well and good, not that disappointing. Now let's just get started with it. I'll just turn it on and see how it is, and I'll show you guys. तो मैंने अब अपने आईपैड से इसको कनेक्ट कर लिया है, और पेयरिंग का प्रोसेस बहुत ही ईजी था। यू जस्ट हैव टू प्रेस FN एंड 1 फॉर 4 सेकंड के लिए लगभग, और या फिर FN और 2 अगर आपका पहला डिवाइस पेयर्ड एंड सो ऑन एंड सो फोर्थ। द सेकंड थिंग, इट्स कनेक्टेड। जैसे ये कनेक्ट होता है, आप इसको यूजुअल कीबोर्ड की तरह यूज़ कर सकते हो। नाउ आई विल शो यू द टाइपिंग टेस्ट ऑन इट, लाइक हाउ इट फील्स एंड हाउ इट इज़, हाउ रिस्पॉन्सिव इट इज़। तो दिस इज़ इट। That was the typing test. I hope you could get an idea of how the sound is, और ये कैसा फील देता है, ये मैं आपको बताता हूँ। The feel is really good. मतलब मैंने वायर्ड मैकेनिकल कीबोर्ड यूज़ किए हुए हैं, एंड इट मैचेस अप टू इट, बट प्रिटी डूएबल। आप इसको बिल्कुल भी 100% रिप्लेस कर सकते हो उनसे, इफ़ यू वांट टू गेट अ पोर्टेबल वन। नाउ मेरे साथ ये प्रॉब्लम है कि मैं लैपटॉप पे ज़्यादा काम करता हूँ, और ये कमांड की के साथ आया हुआ है। तो व्हाट आई विल बी डूइंग इज़, फर्स्ट ऑफ ऑल आई विल जस्ट टर्न इट ऑफ सो दैट मेरे आईपैड पे कुछ भी टाइप ना हो जाए, एंड देन आई विल बी रिमूविंग द कमांड की। तो मैं आपको दिखाता हूँ कितना ईजी है कमांड की रिमूव करना। तो मुझे ज़्यादा कुछ भी नहीं करना है, मुझे बस इसको की पुलर को ऐसे डालना है, ये लॉक हो जाता है, और बहुत ही जेंटली पुश करना है, और ये की बाहर आ जाएगा। एंड देन दिस इज़ द विंडोज़ की, और बस इसको ऐसे डालना है। इट्स वेरी ईजी and it gets fixed. As easy as that it is. So this was the video guys. I hope you liked it. If you did, make sure to subscribe the channel. मैं अब आपको इस कीबोर्ड के RGB लाइटिंग के साथ सी ऑफ करता हूँ। Bye bye.